आजकल के इस बदलते मौसम में बच्चों को कफ, कोल्ड, खांसी और निमोनिया जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसलिए आपको पहले तो हाइजीन मेंटेन करना पड़ेगा। जो भी इन्फेक्शन, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है उससे दूर रहना चाहिए। बच्चे को गर्म पानी पिलाना चाहिए और हो सके तो उनको गार्गल कराइए, माउथ केयर दीजिए, पानी ज़्यादा पिलाइए, हाइड्रेट करिए। हाइड्रेट करने के बाद यदि खांसी जुकाम स्टार्ट होता है तो इनिशियली अपने डॉक्टर से मिल के उनको क्या चाहिए और कौन सी एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत है उन सबों का उनसे पूछ के आप देना शुरू करिए। यदि इनिशियली आप ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देते हैं बच्चों को तो उनको कफ कोल्ड जो रहता है वो कम हो जाता है और सीवियरिटी नहीं पकड़ती है, चाहे वो निमोनिया है या कफ कोल्ड हो या फीवर हो।